एक दिन नदी के किनारे एक बंदर खेल रहा था। खेलते खेलते वह फिसलकर पानी में गिर गया और डूबने लगा। बंदर जोर जोर से मदद के लिए चिल्लाया। पास के पेड़ पर बैठा कबूतर यह सब देख रहा था। उसने तुरंत एक बड़ी पत्ती तोड़कर पानी में फेंक दी। बंदर ने पत्ती को पकड़ लिया और धीरे धीरे किनारे तक पहुंच गया। बंदर बच गया और खुशी से कबूतर को धन्यवाद दिया। इस कहानी से सीख मिलती है कि मुश्किल समय में छोटी सी मदद भी बड़ी होती है। लाइक एंड सब्सक्राइब।